Yes, A and B are partner and C has been admitted. Come to their capital accounts. Capital accounts always get started with the opening balance. You will be preparing these accounts in a combined format, right? This is A, B and C. Capital accounts, you have to prepare these accounts with me. Use your copy and pen. Prepare the format. Back exercise question hai, that will be a notes for you also. Solve it with me. This is particulars. This is for C, this is for B, and this is for A. On debit side again, I write particulars. पुराने दोनों पार्टनर्स का ओपनिंग बैलेंस दे रखा होगा सो दैट कैपिटल अकाउंट्स विल गेट स्टार्टेड बाय राइटिंग द ओपनिंग बैलेंसेस बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 50,000 क्वेश्चन नंबर 70th फॉर लेट कमर्स आई एम रिपीटिंग हाँ दिस इज 50,000 एंड 40,000 What about my new partner? He brought 25,000. What entry we passed at that time? Yesterday we discussed the entries. Cash account debited to C's capital. So C capital mein buy cash likh do. Theek hai, baaki dono ke opening balance honge. Third one ka cash se aayega. Buy cash. 25,000. The sequence of the entries are in my mind. We divided journal reserve. Theek hai, buy journal reserve. Purane partners mein kal divide kiya tha. Journal entry kari thi. Buy journal reserve. 10,000. What was our ratio? हाँ कल करवाया था भाई. It was 1/2, 1/3, and 1/6. Denominator same बनाने के लिए इसका 3/6 कर लिया था, इसका 2/6 और इसका 1/6 ही रहा था. Then reserve में जितना transfer करना था that I kept aside. So we were having the ratio 3:2. See the top. So this was their ratio. 3:2 was their ratio. By general reserve that was 6,000 and 4,000. Then premium for goodwill, we divided into their sacrificing ratio. And if nothing is mentioned, the sacrificing ratio we assume is equal to their old ratio. Am I right? And the premium for goodwill was 5,000. 5,000 ka 3/5. 3,000 and 2,000. Yahan tak baat clear hai? What were the my journal entries that I am just posting here? Yes, fir revaluation ka loss aaya tha beta ji. 1,200 maine bola tha loss hai. That will be coming here. To whom we give the revaluation loss? To my old partners in their old ratio. 1,200 × 3/5, 720 and 480. Kal ka agar thoda sa yaad ho to yes. Each and every entry I posted. Now the time has come. I will be calculating its closing balance. Am I right? Let's get the total of my credit side. 56, 59, 44, 46, 25. C का जितना वो लेके आया है वही क्लोजिंग बैलेंस होगा. आई विल राइट इट हियर. टू बैलेंस कैरी डाउन. सो इसका 25,000 ही है. टोटल सेम लिखिए. 59,000, 46,000 एंड दिस इज व्हाट 25,000. 59,000 में से माइनस करिए 720. कितना बनेगा? 58,580. बिल्कुल ठीक है. 46,000 में से 480 माइनस करना है. 45,520. यस डन. मैचिंग विद द बुक. नाउ द टाइम हैज कम. आई हैव टू प्रिपेयर द बैलेंस शीट. व्हाटएवर चेंजेस अकर्ड इन माय बैलेंस शीट. सबसे बड़ी चेंज ये होगी कि पहले दो बंदों की कैपिटल हुआ करती थी, अब तीन बंदों की हो. एंड दैट बैलेंसेस गेट चेंज्ड. ए का बैलेंस ये होगा, बी का बैलेंस ये होगा, सी का बैलेंस ये होगा. Capital accounts are clear to everyone? Any doubt to anyone? Should I erase it? Come to the balance sheet. Continuing 70th question, and I am hereby going to prepare the balance sheet. Upar likh lena. As on या after admission. Admission की date दे रखी होती है शायद April. कहाँ पे? Yes. तो क्या लिखेंगे balance sheet? As at
1st April 2021, right? He gave me the balance sheet on 31st March. No. अच्छा उसी दिन की बैलेंस शीट है और हमारी आफ्टर एडमिशन आएगी बैलेंस शीट. चलो जी बनाना शुरू करो फॉर्मेट. This is for liability, this is for amount, this is for asset, this is for amount. This is liabilities, amount, assets, amount. चलिए जी पहले लाइबिलिटी साइड को कंप्लीट करते हैं. I do have capital. जैसे वो लिखता है आपने वही सीक्वेंस फॉलो करना है. पुरानी बैलेंस शीट को देखते जाओ, जिन आइटम्स में चेंजेस आई हैं उन्हें चेंज करते जाओ. सो हियर आई विल राइट ए बी एंड सी. ठीक है, ए इज कैपिटल, बी इज कैपिटल, सी इज कैपिटल. सी की कैपिटल मेरे माइंड में है 25,000 थी. उसका कितना था? 58,280. बाकी लाइबिलिटीज में चेंज देखिए. रिजर्व, विल आई शो रिजर्व हियर नाउ? आई विल नॉट, बिकॉज दैट हैज बीन डिस्ट्रीब्यूटेड, दैट हैज बीन रिटन ऑफ, राइट? रिजर्व को छोड़ दीजिए. क्रेडिटर्स कितने से कम हुए थे? 800 से कम हुए थे. पढ़ो जरा फोर्थ पॉइंट, डी पॉइंट. कहता क्रेडिटर्स में 4,000 था, अब कोर्ट ने बोला है आप 3200 पे कर दो, तो 800 ही डाउनफॉल हुआ. ठीक है, तो 800 से क्रेडिटर्स कम कर दीजिए. कितना बनेगा? 19,200. क्रेडिटर्स आर 19,200. कम टू नेक्स्ट. आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस में कोई चेंज है? नो, इट विल रिमेन सेम 5,000. अभी चेक करते हैं इसका टोटल. पहले एसेट्स लिखवाओ. बिल्डिंग में कोई चेंज है? सिर्फ एसेट स्टॉक में चेंज आया था, बाकी सारे एसेट सेम है. सो राइट बिल्डिंग एज इट इज 50,000. प्लांट एंड मशीनरी 30,000. स्टॉक, कल क्या डिस्कस किया था मोहित? स्टॉक वॉज अंडर वैल्यूड, वी जस्ट इंक्रीज इट, वी ब्रॉट इट एट द हायर वैल्यू एंड दैट वैल्यू कम्स टू अस 20,000. ठीक है जी. डेटर्स, डेटर्स में बोलो क्या? 2000 से बढ़ाया तो बीसी करना है. 18,000 से बढ़ के बीसी होगा? 2000 से बढ़ाया बेटे, वैल्यू थोड़ी ना 2000 हुई है. 90% was the earlier value and we brought it at 100%, so we will be increasing it by 2000, right? Debtors का बताइए. एक तो 2000 माइनस कर दिया था, एक 2000 और माइनस किया था, क्योंकि 4000 वाई से लेना था तो उसका 50% ही बैड डेट हुआ था. तो 4000 मेरे को माइनस करके 18 लिखना है. प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट कुछ था नहीं, प्रोविजन नहीं था ना, बस 18 लिखो, 22 में से 4 माइनस करो. ठीक है, डेटर्स विल बी 18,000. पता चला कैसे? 2000 फुली बैड डेट है, जो एक्सेल लेने थे, वाई से कितना लेना था? 4000, 50% बैड डेट हुआ. बैंक, हु विल टेल मी द चेंज ऑफ बैंक? हाँ मैं बताती हूं. आपने अगर क्वेश्चन में बैंक का बैलेंस गिवन है तो आप पार्टनर की कैपिटल की एंट्री किससे करोगे? बैंक अकाउंट से करोगे. आप जैसे मैंने कैपिटल अकाउंट बनाया तो मैंने बाय कैश लिखा ना, आप वहां पे बाय बैंक लिखना. एक तो वो अपनी कैपिटल लेके आया 25,000, एक वो 5,000 गुडविल का भी कैश में लेके आया, मींस 30,000 बढ़ गया. तो बैंक का ऑलरेडी बैलेंस कितना चल रहा है? 5,000. नाउ इट विल बी 35,000. एनी डाउट टू एनीवन? हैव वी क्रिएटेड एनी न्यू एसेट? नो. गेट द टोटल ऑफ बोथ द साइड्स. बॉयज विल डू द टोटल ऑफ लायबिलिटी साइड एंड गर्ल्स विल डू द टोटल ऑफ एसेट साइड. चेक इट, दोबारा बोलो. आप पढ़ो, डेटस बुक है ना आपके पास. डेटस में, एक मिनट, डेटस में कहता है एक्स बंदे से मैंने 2000 लेना था, सारा बैड डेट हो गया. 22,000 में से पहले 2000 माइनस कर दिया, 20,000 बचा. फिर कहता है डेटस में 4,000 मैंने वाई से लेना था लेकिन उसका सिर्फ 50% मिला. इट मीन्स की 50% बैड डेट हुआ. 2000 ऊपर वाला, 2000 वाई वाला, 4000 माइनस कर दो तो 18 ही आएगा. मैच कर रहा है? आपने एसेट साइड का किया ना गर्ल्स ने, बोलो क्या टोटल है? 1,53,000. लाइबिलिटी का भी सेम ही होगा बॉयस. सो वंस द बैलेंस शीट इज मैचिंग, इट मींस की क्वेश्चन इज 101% करेक्ट एंड वी पोस्टेड ऑल द आइटम्स करेक्टली एंड एक्यूरेटली इन द क्वेश्चन.
Done. So let's see 71st question. All the questions are typical. In each and every question, he is putting something new. 71st देखिए. करना शुरू करो. देखो revaluation तक समझ आता है आपको. Started on your own. 71st, everyone. See 71st question. Who are the partners in the question? A, B, and C are the old partners. Their sharing is 3:2:1. जैसे मैंने बैलेंस शीट में से देखा, बैलेंस शीट में कुछ भी डिवाइड करने को नहीं है, ना ही लाइबिलिटी साइड में कुछ डिवाइड करने को है, ना ही एसेट साइड में कुछ राइट ऑफ करने को है. ऑलरेडी आई वॉज हैविंग थ्री पार्टनर्स, माई फोर्थ पार्टनर इज बीइंग एडमिटेड. That is D. So D is bringing 1,20,000 his capital और 30,000 अपनी goodwill का. और कहता D का share 1/4 है. Quarter लिखा है ना? For one quarter का मतलब एक चौथाई होता है 1/4, right? किसी भी language में वो आपको share दे सकता है. आगे चलते हैं. Revaluation बनाना शुरू करते हैं. उसने पर मेरे से entries पूछी हैं और उसके बाद revaluation है. चलो entries करवाओ फिर. पहली entry बोलो जी. बैंक लिखूं के कैश लिखूं, दोनों चीजें मेरे पास हैं, क्योंकि अमाउंट किसमें है, लैक्स में है, तो आई प्रेफर टू पास द एंट्री विद बैंक. राइट, जब अमाउंट ज्यादा हो तो आई प्रेफर टू पास द एंट्रीज विद द बैंक. तो पहली एंट्री क्या होगी? बैंक अकाउंट डेबिटेड टू डीज कैपिटल टू प्रीमियम फॉर गुडविल. सारा क्वेश्चन जरा पढ़ लीजिए, कहीं पे नई रेशो दे रखी है? दे रखी कहां पे? ओके, इन फ्यूचर दे डिसाइडेड टू शेयर इक्वली. इट मींस की नई रेशो अगर 1:1:1 है, 4 times 1, तो सैक्रिफाइसिंग रेशियो निकालना आपकी ड्यूटी है. क्योंकि सेकेंड एंट्री में तब तक नहीं कर सकती जब तक मेरे पास सैक्रिफाइसिंग रेशियो ना हो. सेकेंड एंट्री होनी क्या? प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट डेबिटेड टू सैक्रिफाइसिंग पार्टनर्स. I just want to see क्या सभी को sacrifice हो रहा है. It's your duty to calculate sacrificing ratio. Old minus new, करो जल्दी से. Calculate sacrificing ratio everyone. Do it fast. Yes students, you all have calculated it. So let me solve it here for you. This is A sacrifice, then B is sacrifice. Then C is sacrifice. D is my new partner. उसका हम नहीं करते कुछ भी. 3/6 - 1/4. 24 LCM. 4. 12 - 6. 6/मैंने बोला हुआ है कैंसिल, अभी ना करना, बाद में देखेंगे. 6/24 लिखूं. 2/6 - 1/4. 24 LCM. 8 - 6. That is 2/24. 1/6 - 1/4, 24 LCM, 4 - 6 - 2/24. ये माइनस में आंसर आया है. जो माइनस में आंसर आया, C is gaining. So C is going to compensate to A and B also. लेकिन कितनी अमाउंट से करेगा वो देखेंगे. गुडविल की अमाउंट को इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे. राइट, हाँ, कैंसिल करना है तो अब कर लीजिए. 6 1/4 और वो कितना बनेगा? तो 3 से ऊपर D का थोड़ी ना करना. D is new partner, उसका gain ही gain है. नए बंदे का थोड़ी ना किया करते हैं, पुराने बंदों को sacrifice होता है, नए को थोड़ी ना कुछ होता है. नए का already zero था, अब उसका gain ही gain है. He is getting everything for the first time from the firm. D का नहीं किया करते. अच्छा हुआ क्वेश्चन पूछ लिया. डिनोमिनेटर सेम बनाने के लिए फिर से करना पड़ेगा. 3:1 होगी सेक्रीफाइसिंग मेरे हिसाब से. राइट, चलो जी अमाउंट फिल करवाओ. डीज कैपिटल इज 120, प्रीमियम फॉर गुडविल इज 30, सो बैंक में गया 150. अगली एंट्री सोच समझ के बोलनी है, जिस किसी से भी मैं पूछूंगी. चलो जी सारांश बोलो जरा अगली एंट्री. ओके, सारे ओल्ड पार्टनर, सारे ए भी लिख दू, बी भी लिख दू, सी भी लिख दू. तो सी बेचारे को जो गेन हो रहा है, इसका कोई अलग से ट्रीटमेंट नहीं. जिसको एडमिशन के टाइम पे गेन होता है उसकी अलग ट्रीटमेंट है. हाँ बिल्कुल ठीक है, तो हम कंबाइन करेंगे भाई.
सी इज कैपिटल अकाउंट डेबिटेड, राइट, जो आपने बोला प्रीमियम फॉर गुडविल डेबिटेड टू ए इज कैपिटल टू बी इज कैपिटल. प्रीमियम फॉर गुडविल में सबको पता है 30,000. अब अगली कैलकुलेशन जरा ध्यान से देखना, 30,000 किसका शेयर है? बी का. आई विल कैलकुलेट फर्म्स गुडविल हियर, सीधा 1/4 से मल्टीप्लाई करके फर्म की गुडविल आई 1/26. फर्म की गुडविल कैलकुलेट करके सी के गेन से मल्टीप्लाई करना है, 30,000 को मत करने बैठ जाना, गलत हो जाना. हाउ सी एंड हाउ मच सी विल कंपनसेट, सी विल कंपनसेट फॉर द फर्म्स गुडविल इन हिज गेनिंग रेशियो. हमें तो क्वेश्चन में फर्म की गुडविल थोड़ी ना दे रखी थी, हमें तो डी का शेयर दे रखा था, तो डी के शेयर को रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई करके मैंने फर्म की गुडविल निकाली, दैट कम्स टू मी 120. 120 इज टू बी मल्टीप्लाइड विद 2/24, 12, 10,000 आना. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, दिस एमसीक्यू ही कैन पुट. डी शेयर इज बीइंग गिवन, वन पार्टनर इज गेनिंग, ठीक है, हाउ मच द गेनिंग पार्टनर विल गिव द कंपनसेशन. You will firstly be calculating the value of firm's goodwill, right? That is to be multiplied with the gaining ratio. So this comes to me, C is going to compensate 10,000. Ho gaya 40. Kaun si ratio mein? Sacrificing. To ek ko milega 30, dusre ko milega 10. Mere ko lagta hai entry kari hui hai. Hint diya hua hai. Dekho jara book mein. Nahi. Chalo koi baat nahi. We will check it. It's all done. एंट्री के बारे में कोई कंफ्यूजन? फर्म्स गुडविल निकालना इज एन इंपॉर्टेंट पॉइंट. आप सबके माइंड में होगा कि 30,000 को गेनिंग से मल्टीप्लाई कर दो. रॉन्ग. कहां पे दी हुई है? बस ठीक है, फिर मैचिंग डन. दोबारा बोलो, 120 इज कैपिटल. आई एम कैलकुलेटिंग फर्म्स गुडविल. C is bringing 30,000 for his share. 1/4. 1/4 से डिवाइड करेंगे तो 4 से ऊपर जाके मल्टीप्लाई नहीं हो जाएगा. 120. ये फर्म की वो 30,000 लेके आ रहे 1/4 के पीछे. तो फर्म की गुडविल कैन बी कैलकुलेट? यस, वी कैन कैलकुलेट. सो हिंट इज देयर दैट इज मैचिंग विद आवर जर्नल एंट्री, राइट? आप लोगों ने कर देना था 30,000 का इंटू 2/24, वो गलत है. एंट्री ठीक नहीं होनी थी. और अगर आपका रिवैल्यूएशन गलत बनता है ना, कैपिटल अकाउंट भी गलत बनना. अगर कैपिटल अकाउंट गलत है तो बैलेंस शीट भी गलत होनी, बिकॉज एवरीथिंग रन्स इनटू चेंज. नाउ ऑल अदर एंट्रीज आर रिलेटेड टू योर रिवैल्यूएशन. यहां तक क्लियर है? रिवैल्यूएशन की एंट्रीज करें. चलो जी, बैलेंस शीट में कुछ भी डिवाइड करने को नहीं है, ऑलरेडी डिस्कस्ड. लेट्स रीड द नेक्स्ट एंट्रीज. लेट्स सी वैल्यूज ऑफ फिक्स एसेट. कौन कौन से फिक्स एसेट है? टेल मी देयर नेम. यस, फर्नीचर एंड बिजनेस प्रीमाइसेस है बस, ठीक है. स्टॉक इज माय करंट एसेट. कहता दोनों फिक्स एसेट का 10% बढ़ा देना बिफोर एडमिशन. कोई बात नहीं, बढ़ा देते हैं. एंट्री क्या बनेगी? फर्नीचर अकाउंट डेबिटेड, बिजनेस प्रीमाइसेस अकाउंट डेबिटेड टू रिवैल्यूएशन. फर्नीचर को 9500 से बढ़ाइए, बिजनेस प्रीमाइसेस को 20,500 से बढ़ाइए. करिए फिर एंट्री. फर्नीचर अकाउंट डेबिटेड premises account debited means building account debited. It is 20,500. It is 9,500. Kul mila ke 30,000 gaya. To revaluation account. Being the value of fixed asset increased by 10%. Narration likhna hota hai. Aage chalte hain. Mohan. An old customer whose account was written off as bad has promised to pay 3,000 in full settlement of his due. दो एंट्रीज आनी है, दोनों कौन बताएगा? Bad debts recovered है, hint दे दिया. Who will tell? जिसका account पहले write off कर दिया था, अब उसने 30,000 हमें दिया, recovery हुई. Who will tell the journal entry? चलो रुचिका बोलो आप. क्या बोलो? Bad debts recovered हमारी income है कि expense है? तो आप उसे debit करते हो, income को debit करते हो. आपने बिना सोचे समझे बैड डेट्स रिकवर डेबिट बोल दिया ना.
बोलो फिर क्या एंट्री होनी। पहले पैसा आएगा कैश अकाउंट डेबिटेड टू बैड डेट्स रिकवर्ड, सिंपल एंट्री। कितना मिला? 3000, क्योंकि बैड डेट्स रिकवर्ड मेरा एक तरह का इनकम है, सारे इनकम और एक्सपेंसेस रिलेटेड टू रिवैल्यूएशन हमारे रिवैल्यूएशन अकाउंट में जाते हैं। अब एंट्री होगी बैड डेट्स रिकवर्ड अकाउंट डेबिटेड टू रिवैल्यूएशन अकाउंट, एंड यू विल बी राइटिंग इट ऑन द क्रेडिट साइड ऑफ योर रिवैल्यूएशन अकाउंट। दो एंट्री सेंट बोला था मैंने, फर्स्टली रिसीव इट देन ट्रांसफर इट, गॉट इट? एनी कंफ्यूजन? करा हुआ है किसी इलस्ट्रेशन में? मैंने करवाया हुआ ये पॉइंट, करवाओ ट्रांसफर। हाँ, कोई कंफ्यूजन है? दोबारा बोलो। अच्छा, वेरी गुड, क्या बात है। प्लस वन का फंडा याद करते हैं, जब बैड डेट हुआ था तब आपने एंट्री क्या करी थी? आप पहले मेरे को बैड डेट की एंट्री बोलो। जब आपने बैड डेट किया था तब एंट्री क्या करी, क्या एंट्री करी थी? ऊंचा बोलो, मेरे तक आवाज तो पहुंचे। बैड डेट हुआ था जब, मतलब जब इससे 30,000 इसका बैड डेट हो गया था, 3000 मोहन का, तब एंट्री क्या करी थी? बैड डेट टू। तो मोहन तो तभी खत्म हो गया था, अब थोड़ा आना मोहन का नाम। प्लस वन की बुक में से पढ़ना, 11th या 12th पॉइंट है जर्नल एंट्रीज के चैप्टर में। Whenever the bad debts are being recovered, we never open the personal account because that has already been closed. जब bad debt किया था मोहन तो तभी खत्म कर दिया था, मोहन को तब क्रेडिट करके खत्म कर दिया था, दोबारा थोड़ी ना उसे करना है डेबिट और क्रेडिट। ठीक है, सो इट इज ऑलवेज एन इनकम, नॉट द पर्सनल अकाउंट, नॉमिनल अकाउंट से ही होगा। अच्छा होगा, पूछ लिया क्वेश्चन, गुड। चलो जी, कैश अकाउंट डेबिटेड टू बैड डेट्स रिकवर्ड। अगला बोलो, बैड डेट्स रिकवर्ड अकाउंट डेबिटेड टू रिवैल्यूएशन अकाउंट। यस, कंप्लीटेड। बैड डेट्स रिकवर्ड अकाउंट डेबिटेड टू रिवैल्यूएशन अकाउंट। टू रिवैल्यूएशन अकाउंट 3000। मोहन का नाम कहीं नहीं आना, मोहन ऑलरेडी क्लोज हो चुका हुआ जब बैड डेट्स डिक्लेयर हुए थे। फ्यूचर प्रॉफिट और लॉसेस पता ही है हमें, ये हमने पहले से डिस्कस कर लिया हुआ है। चलो जी, बनाए रिवैल्यूएशन अकाउंट, लेट्स प्रिपेयर रिवैल्यूएशन अकाउंट। यही तो है गिनी चुनी एंट्रीज, यही पे बना देती हूँ रिवैल्यूएशन अकाउंट छोटा सा। डेबिट साइड में, डेबिट साइड में आना ये नहीं, बाय फर्नीचर, बाय प्रीमाइसेस 9500, 20,500। यस, बाय बैड डेट्स रिकवर्ड 3000, 33। देखो आंसर चेक करो, प्रॉफिट 33,000 है। चेक योर आंसर, क्या लिखे हैं? टू प्रॉफिट 33 नहीं है, 3000 का क्या छोड़ा हमने, ठीक तो है 33, क्या हो गया गेन? टू प्रॉफिट ट्रांसफर, टू बी ट्रांसफर टू, एज कैपिटल, बीज कैपिटल, सीज कैपिटल, कौन सी रेशियो डिवाइड करवाओ? टू प्रॉफिट ट्रांसफर्ड टू, बार ग्रैंड टोटल लिखो, इंटरनल कॉलम में उनका शेयर लिखो, 33,000 इंटू 3/6 1600, 33,000 इंटू 2/6 1/3 11, 33 है तो नीचे नीचे क्यों ये है, तो हम वही करेंगे फिर। क्या है, हमने 33 वाला ही निकालना है, हिंट पढ़ लो, नोट पढ़ो, मैं बताती हूँ। पता क्या इसने माना है, मैं बताती हूँ, इसने माना है ही प्रॉमिस्ड टू पे, ही हैज नॉट पेड, ही प्रॉमिस्ड टू पे, तो ही स्किप्ड दैट एंट्री। कि प्रॉमिस की हमारे अकाउंट्स में कोई जगह नहीं होती, और हमने अब अज्यूम कर लिया ही पेड, मैंने प्रॉमिस वर्ड पढ़ा ही नहीं, ठीक है, आई मिस रेड। उसने भी दोनों आंसर दिए हैं, यू अज्यूम कि ही पेड, तो हमारे वाला आंसर ठीक है। अगर आप ये मान के चलते हो कि प्रॉमिस करवाया हो आपको प्लस वन क्लास में, इफ समबडी प्रॉमिसेस टू पे टू मी दैट इज नॉट अ बिजनेस ट्रांजैक्शन, ठीक है, तो वी हैव टू स्किप दैट 3000, फिर कोई भी एंट्री नहीं करनी 3000 की, ना ये करनी है ना ये करनी, प्रॉमिस है किया मिला थोड़ी ना, जब मिला नहीं है तो रिवैल्यूएशन में ट्रांसफर कहां से होना है, फिर ये 3000 की एंट्री रही है, फिर 30,000 आंसर आना, ठीक है जी, दोनों तरह से ठीक है।
यू कैन राइट अ नोट इन योर सोल्यूशन. मैंने फिर बोलना कि कॉम्प्रीहेंसिव सोल्यूशन आना ही नहीं है, ठीक है. सो द पॉइंट शुड बी क्लियर इन योर माइंड. इज इट अ बिजनेस ट्रांजेक्शन इफ समबडी प्रॉमिसेस टू पे टू मी इन फ्यूचर? नो. सो वी हैव टू स्किप दिस. यहाँ पे पता क्या आ सकता है? मोहन हूज अकाउंट हैज डिक्लेयर्ड एज बैड डेट नाउ प्रॉमिसेस टू पे रुपीज 3000. प्रॉमिसेस टू पे पहला एंट्री वो लिखेगा कैश अकाउंट डेबिटेड टू बैड डेट्स. सेकंड ऑप्शन लिखेगा नो एंट्री. आप नो एंट्री को टिक करोगे, ठीक है ना. तो दिस पॉइंट एवरी पॉइंट ऑफ एडजस्टमेंट ही कैन मेक एन एमसीक्यू ऑन दैट. सो दिस थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड. क्लियर है? तो दोनों आंसर ठीक है. मेरे को लगता है सेकंड वाला जो हमने किया है वो अप्रोप्रिएट नहीं ज्यादा लग रहा. फर्स्ट वाला 30,000 अप्रोप्रिएट, राइट. तो 30,000 को जब डिवाइड करेंगे तो इट विल बी 15,000, देन 10,000 एंड देन 5,000. कैन यू प्रिपेयर द कैपिटल अकाउंट्स नाउ? वेरी इजी. ओपनिंग बैलेंस उतारो, रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट डिवाइड करो, रिजर्व वगैरह कुछ है नहीं, खत्म हो जाना. वही तो चीजें है. वन इज ओपनिंग बैलेंस, अनदर इज रिवैल्यूएशन प्रॉफिट. तो एक नई चीज हमें सिखाई, प्रॉमिस्ड वर्ड को अंडरलाइन कर लो. Whenever you will prepare this chapter, you will keep this entry into your mind or put a star over it. ठीक है? Means एक important point है. आपने जब revision करनी है chapter की, this point you will keep in your mind. Let's start 72nd. It's your turn. 72nd करो. 72nd करना शुरू करो everyone. Journal entries हैं कि ledger account है? हाँ, वैभव entry was correct. Cash account debited to bad debts. Recovered and then we have discussed because they promised, matlab that debtor has only promised, so that's why there is no need to pass this entry. I have two partners that are my old partners, Deepika and Rajshri. This is their sharing. Yes, once new profit sharing ratio is being given, it's your duty to prepare the working note and you all will calculate sacrificing ratio. Because premium for goodwill is to be divided into their sacrificing ratio. So it's your turn once again. Bataiye mereko sacrificing ratio. Batao. Chahe iski zarurat late padni hai, lekin capital account mein to entry karni hai na bhai, premium for goodwill. Tell me the sacrificing ratio. Do you know the formula, Mr. Vich? Kya ye kuch to bolo? Pura chapter gawa diya. ओल्ड माइनस न्यू निकालो रेशियो. सैक्रिफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला ओल्ड माइनस न्यू. हरी आप 3/5 - 5/10 कैंसिल कोई नहीं करेगा. 2/5 - 3/10 10 एलसीएम 6 - 5 दैट इज 1/10 10 एलसीएम. हाँ जी 4 - 3 1/10 इक्वल है सैक्रिफाइस 1:1. एनी डाउट? जरूरत पड़ती है ना सैक्रिफाइसिंग की, तो हमने भी 4 निकाल के रख लिया. आगे चलो. अंशु इज माय न्यू पार्टनर. ही इज ब्रिंगिंग 32,000 एज हिज कैपिटल. बैंक अकाउंट डेबिटेड टू अंशुज कैपिटल. देखो बैंक का बैलेंस अपीयर कर रहा है. यस, बैंक से ही पास करो आप. आगे चलो. यस, अगला फिर से पॉइंट डिस्कस करने वाला है. अंशु इज अनएबल टू ब्रिंग हिज शेयर ऑफ गुडविल. जब नया बंदा अपने हिस्से की गुडविल नहीं लेके आता तो हम उसे कैसे ट्रीट करते हैं? हम उसके हिस्से की गुडविल निकालेंगे फॉर्मूला लगा के. और यहाँ पे मेरे को लगता है हिडन गुडविल का शायद फॉर्मूला लगेगा. अगर वो अपने हिस्से की गुडविल नहीं लेके आता तो हम उसका करंट अकाउंट डेबिट करते हैं. आई विल बी डेबिटिंग अंशुज करंट अकाउंट डेबिटेड टू व्हाट? टू व्हाट? दिस इज दीपिकास कैपिटल अकाउंट एंड राजश्रीज कैपिटल अकाउंट. ही इज नॉट इन अ पोजिशन टू ब्रिंग हिज शेयर ऑफ गुडविल. मीन्स कैश टू प्रीमियम तो नहीं ना आना, कैश में नहीं ना लेके आ रहा. कैश अकाउंट डेबिटेड टू प्रीमियम फॉर गुडविल नहीं आना. लेकिन जो एंट्री मैंने बोली है अंशुज करंट अकाउंट डेबिटेड टू दीपिकास कैपिटल टू राजश्रीज कैपिटल, फॉर दैट एंट्री आई नीड सैक्रिफाइसिंग रेशियो. एम आई राइट? इज इट क्लियर टू यू? सो लेट्स सी व्हाट एल्स ही इज गिविंग. अंशु इज अनएबल टू ब्रिंग हिज शेयर ऑफ गुडविल. पार्टनर्स देयरफॉर डिसाइड टू कैलकुलेट गुडविल ऑन बेसिस ऑफ अंशुज शेयर. नेटवर्थ का फॉर्मूला लगाओ. मतलब कहता गुडविल हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? अंशु के शेयर की जो कैपिटल है उसको बेस बना के हम क्या निकालेंगे? हिडन गुडविल. और मेरे को यहीं पे रुकना पड़ेगा. पहला क्या रहता है? टोटल कैपिटल ऑफ द फर्म. अंशु का कितना शेयर है? मैं एक स्टेप बताऊंगी, बाकी कल ही कंटिन्यू करेंगे. अंशु का ये शेयर है, ही इज ब्रिंगिंग दिस मच. कितना रेशियो है उसकी? 2:10 बोलते हैं कि 2/10 बोलते हैं? 2/10. ही इज ब्रिंगिंग फॉर 2/10.
रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई, टोटल कैपिटल ऑफ द फर्म आ जाएगी। ठीक किया ना मैंने, 0 0 0 10 1 15 1 16 160 बनेगा, 3 तो 0 वैसे ही लगनी थी, ठीक है ना। 1,60,000 इज द टोटल कैपिटल ऑफ द फर्म, देन क्या किया करते थे, कंबाइंड कैपिटल ऑफ ऑल द पार्टनर्स इज टू बी डिडक्टेड। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कंबाइंड कैपिटल ऑफ ऑल द पार्टनर्स? दीपिका और राजश्री की एडजस्टेड कैपिटल लेनी है। एडजस्टेड का मतलब उसमें रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट और लॉस एडजस्ट करना है, अगर कोई रिजर्व वगैरह है तो वो भी एडजस्ट करना है। दैट वी कांट सी बिफोर हैंड अनलेस एंड अंटिल वी आर नॉट प्रिपेयरिंग देयर कैपिटल अकाउंट्स इन रफ वर्क। ठीक है, सो दैट इज माय अनदर स्टेप। क्वेश्चन इज अगेन अ कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन, सो इट नीड्स टाइम। ठीक है, बेटर टू कंटिन्यू टुमारो। हाइलाइट्स आई हैव डिस्कस्ड विद यू। ठीक है जी, बाकी कल करें।